सूखी जमीन पर एक आम का बीज हवा से उड़कर आ गिरा। तेज धूप में वह सूखने वाला ही था। पास से गुजरते दयालु तोते ने अपनी चोंच से रोज वहां पानी डालना शुरू किया। बीज में जान आ गई और धीरे धीरे हरा भरा आम का बड़ा पेड़ बन गया, जिसकी छांव में जानवर आराम करने लगे। तोते के साथ कई पक्षियों ने उस पर घोंसले बना लिए। एक दिन भयंकर तूफान आया और पेड़ टूट गया। तोते का घोंसला उजड़ गया और वह उदास हो गया। कुछ महीनों बाद उसी जगह आम के नए अंकुर निकले, लेकिन तोता रोने लगा। तोते के लिए किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।